Hey, good morning guys. Guess where I am at 8:30 in the morning. 8 साढ़े 8 बजे और सुबह सुबह सैटरडे। भूख बहुत लग रही थी। कल तो वैसे बहुत खाया, पार्टी का बहुत खाया, तो इसीलिए फिर कल कुछ रात को मैंने भी नहीं खाया। मेरे हस्बैंड तो वैसे भी रात को नहीं खाते हैं, तो मुझे बहुत भूख लगी हुई थी। तो उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए हम लोग सुबह सुबह पहुँच गए यहाँ पे पराठे पीड़ने और पाड़ने दोनों। ये ना मैं रहा करती थी वो यूपी वालों के साथ, मतलब यूपी एमपी के मेरे फ्रेंड्स हुआ करते थे, तो वो हमेशा ऐसे ही बात किया करते थे कि अरे क्या कर रही है, सुबह सुबह पराठे पाड़ रही है। ये उनका इंदौरी बड़ा याद आता है यार, कभी कभी मज़ा आता था बहुत। तो वही बस अभी हम पराठे पाड़ने आए हैं। पराठे पाड़ने नाल चाय पीनी। मैंने ऑर्डर किया है मूली पराठा और इन्होंने ऑर्डर किया है मिक्स वेज पराठा और नाल ਅਸੀਂ ऑर्डर ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਦੇਸੀ ਚਾਹ। ਜਿਹਨੂੰ ਪੀ ਕੇ ਅਸੀਂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਬਾਗੋ ਬਾਗ। ਅਸੀਂ ਆਇਆ ਪਰਾਠਾ ਪਲੇਸ। ਇਹ ਹੈਗਾ ਰੈਕਸਡੇਲ ਦੇ ਕੋਲ, ਯਾਨੀ ਰੈਕਸਡੇਲ ਤੇ ਹੀ ਆ, ਰੈਕਸਡੇਲ ਮਾਲਟਨ ਦੇ ਕੋਲ ਆ। ਪੰਜਾਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਘੈਂਟ। ਘੈਂਟ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ? ਘੈਂਟ। ਹਾਂਜੀ, ਰੇਟਿੰਗ ਦਿਓ ਜੀ, ਰੇਟਿੰਗ। 6 ਸਰਵਿਸ ਤੂੰ 5 ਲਾ ਲਾ। ਨਹੀਂ ਸਰਵਿਸ ਠੀਕ ਸੀ, ਉਹ ਚਾਹ ਲੇਟ ਹੋ ਗਈ। चल 6 कर दे। ठीक है। हे गाइस, रात के बज रहे हैं 9 और मैंने अभी व्लॉग स्टार्ट किया है। एक्चुअली द होल डे वी डिड नॉट डू मच। तो मैं ऑफिस चली गई थी, आज मेरा व्रत था और सैटरडे संडे बहुत बिजी था एक्चुअली, तो व्लॉगिंग बिल्कुल भी नहीं मिली। हमें कुछ काम थे इम्पॉर्टेंट, तो वो उसके भाग दौड़ में बिल्कुल व्लॉग करने का टाइम नहीं मिला। सो आई स्टार्टेड द व्लॉग राइट नाउ एंड अब हम जा रहे हैं ऐसे ही बाहर तफरी। ट्रांजिट हॉलीवुड कार वॉश ਵਧੀਆ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਰ ਵਾਸ਼। ਜੇ ਆਪਾਂ ਲਾਈਕ ਫੁੱਲ ਡਿਟੇਲਿੰਗ ਵਗੈरह ਕਰਾਈਏ, ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ $56 ਚ फुल डिटेलिंग कर देंगे। तो गैस करो हम कहाँ आए होंगे? कर लो गैस, कर लिया। ऐस कहाँ पे हैं बताओ? पान का। इतना कौन रुक पाएगा? सो हुण ਅਸੀਂ रिव्यू करांगे। डार्क चॉकलेट पाना मेरे को, ठीक है? नहीं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਿਲਕ ਚਾਕਲੇਟ ਆ। ਮਿਲਕ ਚਾਕਲੇਟ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਡਾਰਕ ਚਾਕਲੇਟ ਆ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਰਿਵਿਊ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਐਮ ਸੋ ਐਕਸਾइटेड। ये खाना कितना बुके? ये ना ऐसे ओपन करना है इसको, डब्बे को। नहीं ऊपर कर ले। ये मैं बताती हूँ आपको कैसे खाना है। इसको उठाओ स्टिक के साथ ऐसे, खाई के पान बनारस वाला, और हाँ, जैसे समझ में आ रहा है वैसे खा लो बस। पूरी पलमूज नहीं पूरा मत पाओ। वाओ अमेजिंग है। इधर की तरफ बाकी But I'll try the milk chocolate a little bit. I'll bite it now from here. थोड़ी बोलेगा क्या चीज़ खिला दी यार। घैंट चीज है पूरी। इधर आना शक्तिमान च ना किलविश ਕੀ ਹੁੰਦਾ किलविश था ना। किलविश। 1 2 3 ਕੀ
microphone, wireless lavalier, iPhone USB, plus this is your Bluetooth connector, another one. So there are the various kinds of connectors, and this is also, I think this is also, no, there's no button to it. Okay, so ये मैं थोड़ा बाद च दिखाऊंगी, इसकी वीडियो एक और आएगी जिसमें मैं कनेक्शन और इसका माइक टेस्टिंग और ये सब होगा. So this is the first unboxing done. Ring light with tripod and with overhead connection. Let's see. So this is the ring light. Ring light with, again there is this overhead, if you guys can see, एक overhead, obviously the phone holder is there. So, and this is like a, you know, gooseneck type of thing. This is another holder for this overhead connection. ये पूरा tripod होगा definitely. तो ये मैं कल connect कर लूँगी और फिर कल बनेगी वीडियो के ऊपर वीडियो आएगी. भाइयों और बहनों तैयार रहें कंटेंट देखने के लिए, मज़े मारें. और फ़िलहाल के लिए रात के बज गए हैं 10 और आज मैं ये व्लॉग यहीं एंड करती हूँ. सो आई लव यू ऑल. गुड नाइट, टेक केयर, स्वीट ड्रीम्स, स्लीप वेल. रोज़ चेंज होता है मेरा डायलॉग लेकिन बात वही है ना. खुश रहे.